always jokingly say that my second name is Draupadi because I have three husbands in Africa and two in India, making a total of five. We've been in government struggling for some time to understand, irrespective of political affiliations, to understand what the next great push is required. तो हमने काफी इतिहास को समझने की कोशिश की है. That what is it that moves a country forward? What is it that keeps a country back? But what is it that pushes it forward? Where does that final momentum come? अमेरिका के इतिहास में हमने देखा है कि वहाँ सिविल वॉर हुई थी ड्यूरिंग द टाइम ऑफ अब्राहम लिंकन. उसके तुरंत बाद केम द अमेरिकन रेनेसांस, जिसको हम कहते हैं रीजुविनेशन, रीबर्थ, वापस उनकी ताकत. यही चीज फ्रांस में हुई थी इन 1789 आफ्टर द फ्रेंच रेवोल्यूशन. सडनली फ्रांस डिस्कवर्ड इट्स सोल. रशिया फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में 1917 सोवियत संघ बना, बोल्शेविक रेवोल्यूशन, सडनली सुप्रीम सेल्फ कॉन्फिडेंस. China 1949, Japan में हुआ था in the 1860s after the Meiji Restoration. तब हम ये सोच रहे हैं कि भारत में ये क्या चीज है that brings our self-confidence, self-respect and self-esteem back. And we now realize that this is absolutely the best time. The reason for this is that in the year 2020, this year, we are already the youngest country in the world. Our median age, median का मतलब होता है आधी जनसंख्या उससे ज्यादा, आधी जनसंख्या उससे कम. हमारी median age 28 साल है. So 65 करोड़ भारतीय 28 से कम है मेरी तरह, और 65 करोड़ इनकी तरह 28 से ज्यादा है. और हमारी जो प्रोडक्टिव एज ग्रुप होती है मैम, अकॉर्डिंग टू द यूनाइटेड नेशन, वो होती है 15 से लेके 64 साल. अगर उम्र 15 से कम है तो आपकी कंजम्पशन ज्यादा होती है, प्रोडक्शन कम है. और 65 से ज्यादा, फिर आपकी कंजम्पशन ज्यादा है, प्रोडक्शन कम. द रियली प्रोडक्टिव एज ग्रुप इन ऑल दीज कंट्रीज दैट हैव डेवलप्ड, द प्रोडक्टिव एज ग्रुप इज 15 to 64. And we now have a billion people, 100 crore people in this age group. Ab koi rok nahi sakta. This is the largest cohort, largest group in the productive age group ever in human history in one country. So the time is absolutely right to accelerate India's renaissance. Renaissance shabd samajhte hain na, rejuvenation, the rebirth of India. It is happening now. 72 years is not a long time in the history of any country, and no individual can say ki ye maine kiya hai. Ye movement jo chali thi, and just a few things for you. Hamari median age agar 28 hai to Japan ki 47 saal hai. 47 budde ho rahe hain, they've forgotten how to make babies. Hamare paas to technology hai, bata denge. Sometimes I joke with my friends that we may not be a productive society, we are a reproductive society. Haste hain hum log. It's meant to be a joke. Europe ki 44 saal. One out of four Europeans is above 60. One out of three Japanese is above 60. One out of 12 Indians is above 60. So do you understand that for the first time in human history, demography is so totally on the side of one country. China ki median age is 38. Because unki one child policy hui thi, to usse kafi unko nuksan hua hai. Aur Africa ke kuch desh hain like Niger and Chad, wahan pe 16 saal median age. Wo kya karte hain wo aap khud pata kar lijiyega, Google kar lijiyega, but their median age is 16. So when we have this huge cohort, this large number of young people, figures. These are figures which are internationally acknowledged. There were 500 colleges and universities in 500. Aaj 50,000. Aur 1.5 million, 15 lakh schools hai. Aur 32 crore students hai. Ab aap jitni alochna karni hai kariye ki quality theek nahi hai, ye theek nahi hai, blackboard nahi hai, teacher nahi hai, student nahi hai, kursi nahi hai. But never before in human history
never before have 320 million residents of any country been receiving education at the same time. Ye kabhi nahi hua. Now this is what we understand, we realize this, and we want to spread this message across the world. Am I clear? Am I coherent? We are already the third largest economy in the world in purchasing power parity terms. We're a $12 trillion economy, 12-0 hote hain, but purchasing power parity. Agar usko nominal actual terms mein lo, we are 3 trillion. And when the Prime Minister says we'll do 5 trillion by 2025, jitni alochna karni hai kariyega, but we'll do it. It will be achieved. We also are looking at the size of our military. Here's something I want to share with you, dear friends. You know that we are the fourth most powerful military in the world. Not my figures. These are UN figures. Number one, United States. They spend more than the next 20 countries combined. Number two, Russia. Number three, China. Number four, India. And now you are noticing that Europe is not anywhere. वो 15% लोग जिन्होंने 200 साल बाकी 85% पर हुकूमत की थी आज कहीं नहीं है. हमारी सभ्यता में कहते हैं पहिया घूम रहा है इतिहास का. कमिंग बैक टू वेयर इट वॉज व्हेन इंडिया एंड चाइना अलोन इन 1800 अकाउंटेड फॉर 2/3 ऑफ द वर्ल्ड्स जीडीपी. वी आर कमिंग बैक टू इट. नाउ दिस इज द स्टोरी वी वॉन्ट टू स्प्रेड. वो ठीक है, आलोचना होती है, हर जगह होती है, पर एक आपको माय एक्सपीरियंस इन 14 कंट्रीज दैट आई हैव सर्वड एंड 6 एज एम्बेसडर, एक्सेसिव पेसिमिज्म डज नॉट एम्पावर यू, इट पैरालाइजेस यू, मेकिंग यू फील हेल्पलेस एंड होपलेस. सो व्हाट इंडिया नीड्स इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग डोज ऑफ ऑप्टिमिज्म. दैट्स व्हाट वी आर ट्राइंग, दैट्स व्हाट वी आर ट्राइंग टू ब्रिंग. ये अब सिटीजनशिप ये हो गया, वो हो गया, कश्मीर का हो गया, जो कुछ है, यू नो दीज आर ऑल पासिंग फेजेस इन अ नेशंस हिस्ट्री. वी हैव टू कीप द बिगर पिक्चर, द मैक्रो पिक्चर इन माइंड. कहाँ जा रहे हैं? देयर विल बी चैलेंजेस, एम्प्लॉयमेंट की चैलेंज होगी, ये होगी, वो, बट द बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर इज देयर. हैव यू एनी आइडिया व्हाट इंडियाज कंज्यूमर स्पेंडिंग इज टुडे? 96% गोज इन 6 एरियाज. Number one is eating better. There's a McDonald's in practically every village in India. There's a Pizza Hut, there's a Domino, there's Swiggy, there's Zomato. Zomato hai na? Zomato. Har jagah ye log hai. Second thing we are spending on is looking better. Look at this figure, it's amazing. 7 lakh hamare gaon aur shahar lagbhag. Aur 1.5 crore beauty parlor hai. Including barber shops. We are looking better. We are traveling better. 130 crore Bharatvasiyon ne 2019 mein 200 crore trips liye outside the place where they stay. It's amazing if you look at it. More than one visit per head outside. Be as critical as you. Wahan ji, but wahan pe gaye, udhar gaye, whatever. These are figures that the world, when they look at this, unke कहते हैं हिंदी में लाले निकलते हैं, दे स्टार्ट सेलिब्रेटिंग. ये मार्केट हमें चाहिए. सो एवरी एयरलाइंस इज कमिंग, टूरिज्म के सब लोग आ रहे हैं. फार मोर इंडियंस आर गोइंग आउटसाइड देन आर कमिंग बैक. 70 countries नाउ गिव वीजाज ऑन अराइवल टू इंडियन पासपोर्ट्स बिकॉज दे रिकॉग्नाइज द स्ट्रेंथ, द स्पेंडिंग पावर ऑफ दिस कंट्री. देयर इज अ थिंग आई वुड अर्ज यू टू टेक अ लुक, इट्स कॉल्ड द न्यू वर्ल्ड वेल्थ रिपोर्ट. नए देशों में जो आर्थिक ताकत है, इंडियाज प्राइवेट वेल्थ, जो मैडम आपने कान में बाले पहने हुए हैं, चेन पहनी हुई है, जो लॉकर में पैसे रखे हैं, इट्स $8.2 trillion. 8.2 trillion, 6th लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड. ट्रिलियन में 12-0 होते हैं. ये हमारे फिगर्स नहीं है, ये यूएन के फिगर्स हैं. और उन्होंने ये प्रिडिक्शन किया है बाई 2028, 8 साल है ना अभी, और the average Indian will have twice as much pride in the Union Territory of Ladakh. I don't interfere in politics, apart from an average person's interest. और जो लोग TV channels पे चिल्लाते हैं, चीखते हैं, ये बोल दिया, ये कर दिया, ये हो गया, वो कुछ समझ तो आता नहीं है क्या बोल रहे हैं.
So I prefer to watch our national channel and get hard, solid news from them. But on to my dear colleague here, one of the finest sons of India that you can see, all of them, all these outstanding people. May I now ask you to carry it. Warm welcome to all the delegations here, and a special thanks to all our core team. So I would like to start from Vinay, who is, Vinay, let's introduce yourself first. First of all, I would like to say thank you to all of you, all the media guests, to be present for this press conference for Bharat Bhagya Vidhata Mahatma Gandhi Nobel Awards. To be very honest, I was being informed on a very early, day before yesterday only, Bhai told me that, Mr. Gauravans, that you have to be here for the press conference. So I'm actually not prepared for the evening, but I know the subject, so I think I'm going to speak up something. As far as I knew, BBMG Nobel Gandhi Award is just a kind of an award which is happening somewhere in London, I think at the British Parliament. That's the only thing which I knew, followed by some kind of a cocktail and fashion and stuff like that. But when I heard the Excellency today, to be very honest, he has narrated the true sense of the award, what exactly it should be. And knowing the fact that there is so much to do from our own end, from the youth, from our own generation, to portray India in the best of the way internationally, I think he has put together in a very beautiful way. My name is Vinay Gupta, and I represent Gate and Grace Event Management Company, the Lifestyle Impresario. And I have got the onus to organize more than 33 international shows, which is definitely a fashion event, but more than that, it was basically to create bilateral relationship programs between the country and its strengthening relation between the countries, in fact. So this is what I've been doing it, and I'd like to say thank you to Gaurav Hans, Dr. Gaurav Hans, right? I'm so sorry, Dr. Gaurav Hans from GV Media for creating an award for the category in fashion and glamour, because it is all about recognizing someone's work. So he has conceded the entire thing in a very positive way, and has come up with this award, which I think the awardees are going to get it on the 24th of January in British Parliament in London. So I think you're all looking forward for it. I'm going to put the mic now to Rohit. Well, thank you for having me. Vinay is a ruler woman who weaves fabric for me, and I've not been talking about it. But last year when I had a fashion show, we wanted to raise funds. So we have rescued these 100 women who are abandoned from the family, and we trained them to weave fabric. So I've been, Mr. Bora, so what else? Like we have employed like 100 women who weaves fabric for us. We have rescued them. Yeah. And then like they're the one, they're the actual weaver. We do the plantation. There's a place called near Mayapur, near Calcutta. So since everybody knows, like media is all not new to me, they're always there for me. And so we have rescued them, and they're doing the cotton plantation over there. We have taken a land, and it's gone. Jayapataka Maharaj has been very kind enough to give us certain kind of a plot where we're doing the cotton plantation, and we are growing a lot of cotton and weaving the fabrics. Whatever fabric we weave, you know, we sell into the international market, and whatever percentage we make from these garments, we give it to this charity. So now we are educating them. So they were sex workers. We have adopted children, and we are giving them a new dimension. So my entire collection on this show, I'm representing Binodini, which means the beauty of Radha. And I'm sure Vinay is going to do a fantastic job seeing my, because I've never worked with him, but I've heard your name. And definitely, and I'm looking forward to this event. And thank you, Gaurabhaiya, for choosing me for this, and to serve my country better. And I continue my journey doing this beautiful charity work, and I need everybody's blessings. Thank you. Excellent. I was a little skeptical, because we get a lot of invitations for such awards. But then when he explained to me what they are planning to do, I think that is what really excited me, because
you know, there are enough awards, especially for the medical field in India, where we are appreciated by not only our own fraternity, but even beyond that. But I think for the first time, and I think it's the first time for him also, it's a great initiative that they have taken, that you are giving awards to the medical fraternity doyens in London. And I think what that will basically do is, you know, it will project the whole Indian health center, health care sector in the global scenario. And that is what is happening all over, just like how Sir said. I think, Sir, after I think the IT sector, it is the health sector which has, you know, over the last few decades, leaps and bounds we have gone ahead, I think ahead of the rest of the world. Only thing that we... Just a small brief on myself, being in fashion fitting for the last 25 years and dealing all designer fabric with all the brands and having a big brand called Essence that belongs to me, okay, associated with all the top designers of Bombay and getting supplying different fabrics from different parts of the world, like Georgia, chiffon, like different kind of fabrics, you know. And it's my honor to be associated with this event and with all the gentlemen over here. And like I myself, I'm a resident of Hong Kong, so I've been staying a lot abroad and traveling around the world, you know. But I feel the Indian culture and what we have been associated with, you know, that is really amazing. Thank you so much. Doing a project on khadi, which is dream of हमारे दिगंबर जैन साधु जो आचार्य है उनका नाम है विद्यासागर सूरीश्वर महाराज जी. सो उन्होंने एमपी में 6 अलग अलग जगहों पे विलेजेस के आदिवासी लेडीज को वहाँ पे उन्होंने सेटअप किया है, जो उनके 5 ड्रीम्स है एंड वन ऑफ देम इज खादी. सो वहाँ पे उन्होंने बहुत सारे चरखा जो सोलर एनर्जी से होता है, उन्होंने खुद ने कॉटन के फार्म्स डाले हैं जहाँ उनके हस्बैंड्स काम करते हैं, वही कॉटन से ये चरखों पे ये वहाँ पे ही धागा यानी यान बनता है. एंड देन दिस आदिवासी लेडीज दे मेक दिस खादी फैब्रिक. And this is taken care by all the 120 Brahmachari ladies. So this is a truly woman empowering project. And I have joined with them as a designer and production head. And this is within 2 to 3 months, they are going to manufacture more than 36,000 meters of khadi. Naam juda hai. So har koi isme judna chahta hai. और मुझे बहुत खुशी है कि इतने बड़े, मैं बॉम्बे में 100 में से 90 अवार्ड इवेंट्स का काम करता हूँ, लेकिन एब्रॉड के इवेंट में जो मजा आता है उसमें फैमिली के साथ घूमने को जो मौका मिलता है उसमें मैं खुश हूँ. थैंक यू. थैंक यू सो मच. दिस इज अ वेरी जेनरल आंसर. भाग्य विधाता महात्मा गांधी नोबल अवार्ड्स जो लंदन की पार्लियामेंट में 23 से 26 जनवरी में होने जा रहा है, और ब्राइट आउटडोर डॉक्टर योगेश सहगानी इसका एक हिस्सा है. इसके लिए मुझे बहुत खुशी है कि इतने बड़े अवार्ड और इंटरनेशनल अवार्ड का मैं एक हिस्सा हूँ. मैं थोड़े दिन पहले बॉम्बे दिल्ली की पार्लियामेंट में भी, इंडिया की पार्लियामेंट में भी गया था, लेकिन लंदन की पार्लियामेंट का सुन के एक्साइटमेंट बहुत बढ़ गया है और बहुत अच्छा अवार्ड है. बहुत इंडिया से 60-70 अच्छे अच्छे लोग भी आ रहे हैं और अवार्ड सक्सेस हो जावे और अच्छा वर्ल्ड वाइड ब्रांड नेम बने, उसके लिए शुभकामनाएं. आई थिंक मैं सर के साथ पहली बार जुड़ा हूँ, लेकिन इनका नेचर और बातचीत और काम अच्छा लगा. और लंदन तो मैं बहुत बार जा चुका हूँ, लेकिन वापस एक बार जाने का मौका मिल रहा है.
ये है कि जो भारतवासी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, दे शुड बी नोन आउटसाइड इंडिया. दैट इज व्हाई वी आर डूइंग दिस इन इंग्लैंड, वी आर डूइंग इट इन सम अदर कंट्रीज, एंड देन द पीपल सेटल्ड देयर ऑफ इंडियन ओरिजिन और अदर्स हु आर कंट्रीब्यूटिंग टू इंडिया, वी विश टू रिकॉग्नाइज देम इन देयर ओन कंट्रीज. सो इट्स अ यूनिक कॉन्सेप्ट, दोनों तरफ से इंटरेक्शन हो. हमारे लोग जो शानदार काम करें भारत में तो उनको पुरस्कार मिलते हैं, बट दे आर नॉट नोन इंटरनेशनली. वी आर ट्राइंग टू प्रमोट दैट, एंड देन आउटसाइड इंडिया पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन या विदेशी लोग जो हैं उस देश के नागरिक जो भारत के लिए काम कर रहे हैं, मैत्री बनाने, डेवलपमेंट बढ़ाने, व्हाटएवर, वी वुड लाइक टू रिकॉग्नाइज देम. द आइडिया इज टू लेट एवरीबॉडी नो इंडिया इज बैक एंड इंडिया इज बैक विद स्ट्रेंथ. दैट्स द होल पर्पस, राइट? And of course, we'll be interacting with the Indian diaspora a lot. Aapko malum hai, we are about, latest estimate is about 30 million, 3 crore. भारतीय मूल के लोग हैं जो विदेशों में रहते हैं. 193 सदस्य हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के, एंड अकॉर्डिंग टू आवर एस्टिमेट्स देयर इज एन इंडियन कम्युनिटी इन 190 आउट ऑफ 193 मेंबर स्टेट्स ऑफ द यूनाइटेड नेशंस. सो वी विल बी रीचिंग आउट टू ऑल ऑफ देम, कीपिंग इन टच, लेटिंग देम नो दैट माँ के तो बहुत बच्चे होते हैं जो फैले हुए हैं पूरी दुनिया में, बच्चों की एक ही माँ होती है. And that mother is now reaching out to her children. You know, जो आज आप वर्तमान कह रहे हैं वो कल अतीत होगा, और दो हफ्ते पहले वो भविष्य था. So this is a phase in the development of any country. वो कॉन्फ्लिक्ट होता है और कॉन्फ्लिक्ट का रेजोल्यूशन होता है, फिर उसके बाद आप आगे बढ़ते हैं, उन्नति होती है. तो मैं कहूँगा आपसे कि जितने आप लोग यहाँ बैठे हैं, यू आर ऑल वेरी ब्राइट सन्स एंड डॉटर्स ऑफ इंडिया, नाराज ज़रूर हो, निराश मत हो. निराशावाद की ज़रूरत नहीं है हमें, आशावाद. अब जो होना था वो हो गया, वो तो आप जानते हैं. आई हैव नथिंग टू से ऑन इट. Violence anywhere should not take place. India is not a country that believes in violence. हमने तो पूरी दुनिया को ये सबक दिया. एक चीज आपको और बता देता हूँ, जो which is something that also the awards will take into account, is yoga. You're all aware that there is an International Day of Yoga. 2015 में ये प्रस्ताव रखा गया था, और शायद आपको याद हो शायद ना याद हो कि 193 संयुक्त राष्ट्र संघ के मेंबर्स में से 177 co-sponsored the resolution. This was the largest in the history of the United Nations. कि इतने सारे देशों ने co-sponsor किया, तो वोटिंग की जरूरत नहीं थी. And some of us who heard the speeches were particularly struck by one European representative saying, my country supports yoga because India is the spiritual mother of all mankind. Now that we thought was a very powerful endorsement of India. तो ये चीजें हैं भारत की जो ताकत है, whether in culture, whether in education, in medical field, in yoga, in industry, जो हल्के हल्के बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं. This is the message we want to get across. Indians in India who've done brilliantly, Indians outside who've done brilliantly, and others who've contributed to relationship between India and their countries. So इन तीनों मुल्क के लोग जो हैं उनको हम लोग honor करना चाहते हैं. ये पहली बार है, but over a period of time it will grow. The first time the Nobel Prizes were distributed, there was nobody who even knew about it. So it's over a period of time that you grow. And we hope this initiative will grow into the future. I had this one question. Like, please. Talking about wellness, medical, we see, have their doctors. No question. But here, the biggies, like, whenever they have certain cases, they all go out. Yeah, they go out. और विदेशी यहाँ आते हैं और हमारे लोग वहाँ जाते हैं. यू नो, इट्स अ वेरी पर्सनल चॉइस. कुछ लोगों को वो पुरानी आदत अभी भी पड़ी हुई है दैट वी शुड गो आउटसाइड फॉर मेडिकल ट्रीटमेंट. पर्सनली आई वुड नेवर डू इट. आई प्रोबेबली वांट टू बी ट्रीटेड हियर. एज द डॉक्टर टोल्ड यू अ लिटिल व्हाइल अगो, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन मेडिकल एजुकेशन, द बुक्स आर द सेम थ्रू आउट द वर्ल्ड, इट्स योर क्लिनिकल एक्सपीरियंस. 90% 9 out of 10 मार्क्स यू गेट फॉर द एक्सपीरियंस दैट यू गेट. और जहाँ 200-300 पेशेंट्स को रोज देखते हो कंपेयर टू जहां 5 देखते हो या 10 देखते हो, तो बहुत फर्क है.
Many of our doctors, and I have always personally gone to Indian doctors, even when I was overseas, they can practically smell your knee and tell you what the problem is inside because of the expertise. The same thing comes to, like, when you talk, I was talking to them, like, when it comes to talking about khadi. Yeah. Now khadi is become, it's like an organized thing, are now becoming more costly, like, expensive. So we are saying khadi is our Swadesh. Hopefully, it will be affordable. Exactly what you've said is absolutely right. Itna mehenga na ho jaye ki log khareed na sake. Usko aisa fashion icon bana denge ki it goes out of reach. Nahi, aisa nahi hona chahiye. But in every area we are seeing this, that we are really back. I'll also, before I conclude, share with you that one of the prime ministers in Africa I'm privileged to serve, ek bar unhone mujhse pucha ki ambassador mujhe batao ye samasya kaise solve karu. I said, sir, I have no expertise in this area. Aapke paas to bahut se vishesh salahkar hain, ask one of them. He said, nahi, aap bataiye, aap Hindustani hain. So I said, sir, agar main aapki jagah hota to main ye karta. Main kahe ke chala gaya. 3 months later, when I went back to that country, he called me to his office. He said, Ambassador, I did what you asked me to and the problem got resolved. So I said, congratulations. So I was leaving. He called me back. He said, Ambassador Deepak Vohra, may I ask you a question? I said, Your Excellency, you are the boss. He said, are you God? I said, no, sir, I'm an Indian. That's the next best thing. So he was very pleased and he was very happy to see. I just took a chance and gave it to him. But the reputation that we have, that our people have, we are universally recognized as the best professionals in the world. Not just in IT, now also in the health sector, also in any kind of intellectual activity. We are being recognized. India is getting its due. Yeah. As Ali Cyrus' book says, our time has come. Ab aa gaya. Aa gaya time aapka. Ab aane wala nahi. Aaj hai, kal nahi hai. Ab aa gaya. Thank you very much for coming. See, I know Dr. Gaurav Hans from long time, but ये पहली बार हम जुड़े हैं क्योंकि मेरा काम जो है वो बहुत ही अलग है. मुझसे कोई पूछता ना मेरा काम क्या है, मैं बोलता हूँ मैं कोरियर वाला हूँ, दिल से दिल तक आवाज़ पहुँचाता हूँ और बात पहुँचाता हूँ. क्योंकि अगर आप देखा जाए तो अगर प्यार से जो चीज़ हल कर सकते हैं ना, वो हम लड़ाई झगड़े से नहीं कर सकते. और मेरा देश विदेश में यही एक मैसेज रहता है कि वॉट एवर इज़ देयर कैन बी सॉल्व विथ लव. बहुत ज़रूरी नहीं है कि हम मारपीट से ही हर चीज़ सॉल्व करें. जो आजकल हो रहे दंगे फसाद, उसका कोई मतलब ही नहीं है. तो मेरा काम जो है देश विदेश, और मैं ये सोचता हूँ कि अगर मैं एक इंसान को भी अगर मैं चेंज कर सका जो मैं कहना चाहता हूँ उसके थ्रू, तो मेरा काम हो गया. हम हर किसी को तो चेंज नहीं कर सकते, लेकिन एक से अनेक हो सकते हैं हम. तो बस मेरा काम वही है कि देश विदेश जाके आई टीच मेडिटेशन एंड आई डू हीलिंग्स. और अब मैं माइंड पे बहुत ज़्यादा काम करता हूँ क्योंकि वही एक इशू आ जाता है. अगर आप देखोगे कि जिम में भी जो लोग जाते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे टोन हो जाते हैं, लेकिन ये पार्ट छूट जाता है. तो मैं बस, मेरा काम है इस पार्ट पे लोगों को हेल्प करना. और अगर ये पार्ट ठीक हो गया ना, तो सारी चीज़ें हल हो जाएगी. Yes, people are aware. It will take time, but it will definitely happen very soon now. आजकल देखो बहुत सारे लोग स्पिरिचुअलिटी की तरफ जा रहे हैं. पहले जो थे और आज में बहुत फ़र्क आ गया है. मैं देश विदेश घूमता, वहाँ काफ़ी लोग हैं जो इंडियन मेथड को अपना रहे हैं. हम इंडियंस का एक है कभी कभी कि हम उन वेस्टर्न एक आउटफिट लेके घूम रहे हैं, लेकिन ये जो नकाब अंदर से हटाना है वो मेरा काम है. Sorry. I'm one of the guest speaker over there in the parliament on 23rd. I'm speaking with in the parliament on the mind fitness. Yeah. गौरव हंस, मेरी शायद पहली मुलाकात इनसे उस कंडीशन में हुई थी कि मेरा एक फ़ोटो मीडिया ने छापा था कि बरसात में, मुंबई की बरसात शायद सबको पता हो, तो मुंबई की बरसात में इतने तक पानी में हम लोग किसी की मदद के लिए गए थे. और वो फ़ोटो किसी ने निकाला और वो चला, और वो इतना चला कि लास्ट ईयर जो है यूनाइटेड नेशन ने वर्ल्ड हार्मनी, इंटरफेथ हार्मनी वीक जब मनाया, तो मुझे उस फोटो के बेस पर, मतलब ज़मीन की नीचे की सतह पर जाकर काम करने की वजह से मुंबई हीरोज़ का अवार्ड भी दिया. तो
मतलब जैसा कि यहाँ पे इंडियन एम्बेसडर ने कहा आपके सामने कि ये अवार्ड जो है कि हमारे यहाँ पर बिल्कुल निचली सतह पे, नीचे की सतह पे जाकर जो लोग स्तर पे काम करते हैं, जिनको कहीं रिकग्निशन नहीं मिलता, जिनको कोई पहचान नहीं मिलती, उनको हम एक अंतर्राष्ट्रीय सतह पे ले जाके, स्तर पे ले जाके पहचान देने का काम कर रहे हैं। ये महात्मा गांधी जी का सपना था कि नीचे के स्तर पे जाके बिल्कुल काम किया जाए और उसको पहचान मिलनी चाहिए। मैं बहुत ही अपने आप को सौभाग्य महसूस करता हूँ कि मुझे अवसर मिला और अभी तक जितनी भी पहचान मिली वो एक मुंबई शहर के सतह पे मिली, स्तर पे मिली, और एक प्राउड इंडियन होने के नाते कोई भी पहचान कहीं पर भी हो वो एक बहुत माने रखती है काम करने के लिए। लेकिन पहली बार हमारे दोस्त डॉक्टर गौरव हंस ने मौका दिया और उन्होंने कहा कि आपको इस बार जो है लंदन चलना है और मैं वहाँ पर, वो भी चीफ गेस्ट बनाकर ले जा रहे हैं, और कहा आपको वहाँ पर 10 मिनट बोलना है कि आप नीचे के स्तर पर बिल्कुल गरीबी की सतह में जो लोग जीते हैं उनके दरमियान कैसे काम करते हो, वहाँ पर आपको लंदन पार्लियामेंट में एक्सप्लेन करना है। तो मेरे लिए एक बहुत बड़ी गौरव की बात है और सौभाग्य की बात है। सिर्फ भारत अपने आप में एक बहुत बड़ा नाम है। व्हेन वी से भारत, रेस्ट एवरीथिंग कम्स बैक। भारत अपने आप में एक बहुत बड़ा नाम है, विच एक्साइट मी अ लॉट टू चूज दिस नेम एज भारत भाग्य विधाता। हमारे लिए एक बहुत भाग्य की बात है कि हम इंडिया से, क्योंकि एज एवरीवन नोज कि हमारा हिंदुस्तान हर चीज़ में बेस्ट है, पॉपुलेशन में बेस्ट, करप्शन में बेस्ट, एज एवरीवन नोज, इवन इन साइंटिफिक थॉट्स दे आर बेस्ट। जो हमारे जो हमने रिसर्च करी है, वी आर बेस्ट एवरीवेयर, हेल्थ इंडस्ट्री से लेके किसी भी इंडस्ट्री में। सो व्हाट आई फाउंड इज कि हिंदुस्तान में और वर्ल्ड में एक डिफरेंस है, देयर इज अ थिन लाइन इज हेल्थ एंड वेलनेस। आज मुझे कोल्ड हुआ, आई कैन गेट इट ट्रीटेड इन इंडिया विद अ वेरी नॉमिनल प्राइस। यही अगर चीज मेरे को US में होती, आई वुड हैव पेड ह्यूज डॉलर्स टू द US गवर्नमेंट्स। तो मेरा एक विज़न ये है कि हिंदुस्तान में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आज के डेट में वो है डायबिटिक। एवरी सेकेंड प्रॉब्लम, सेकेंड मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम ऑफ द इंडिया इज डायबिटिक। इस साल मेरा विज़न है कि इस साल हम 12 पार्लियामेंट्स, विच इंक्लूड्स इंडिया, लंदन, ऑस्ट्रेलिया, US एंड कैनेडा, इस शो के माध्यम से, शो के थ्रू इस पूरे विजन को आगे लेके बढ़े कि हम इंडिया की हेल्थ और वेलनेस को पूरे वर्ल्ड में एक्सप्लोर करना चाहते हैं, जिसकी वजह से हमारे इंडियन डॉक्टर्स कम्युनिटी को फायदा हो, मेडिकल टूरिज्म को फायदा हो, और वो ऐसी क्या थिन लाइंस हैं जो इंडिया में बेस्ट हैं विच कैन वर्कआउट रियली वेल टू द वर्ल्ड। तो वो आइडिया में 2-3 चीज निकल के आएगी, एक हेल्थ एंड वेलनेस, सेकेंड इज खादी। आज हम सारे, छोड़ दो कि हम मीडिया या कौन क्या है, वी ऑल आर ह्यूमन बीइंग्स। हर फैमिली में आफ्टर 40 और 50 अ फीमेल और मेल हैज स्टार्ट इचिंग, कभी यहाँ खुजली, कभी कहीं। सी दीज ऑल थिंग्स हैपन बिकॉज ऑफ द थिंग्स विच वी वेयर। हम सारे जो हम पहनते हैं वो हमें बॉडी हमारी रिएक्ट करती है। सो व्हाट आई अंडरस्टूड, देयर इज अ ऑर्गेनिक, देयर इज अ ऑर्गेनिक खादी विच कम अप इन द मार्केट। उस ऑर्गेनिक खादी को कोई भी पहनेगा, कितनी भी बॉडी एलर्जिक हो, ही विल बी ओके और शी विल बी ओके। सो दैट्स वन रीजन विच केम टू माई माइंड कि वाई नॉट कि इस ऑर्गेनिक खादी को वर्ल्ड में एक्सप्लोर करा जाए, नॉट इसको एक बिजनेस बना के, जस्ट एक जरिया बना के कि हिंदुस्तान क्या है और हिंदुस्तान के पास क्या है। हिंदुस्तान के पास खादी है, हिंदुस्तान के पास हेल्थ और वेलनेस है, हिंदुस्तान के पास वुमेन एम्पावरमेंट का एक जरिया है, जो हमारे हिंदुस्तानी लोग, जो हम इंडियंस अपने वुमेन्स के लिए करते हैं, यू कंपेयर एनीवेयर इन द वर्ल्ड दे डोंट डू, दैट्स ओनली वी डू। That's the reason we opened this Bharat Bhagya Vidhata Mahatma Gandhi Nobel Awards. So हमारा vision है कि इस साल first हमारे show में, because मेरा first show है, तो India के कुछ बड़े चुनिंदे लोगों को हम लेके जा रहे हैं जिन्होंने अपने अपने field में बहुत expertise से काम करा है। So उन लोगों को choose करने में काफ़ी time लग गया, and that's the reason we've started this, and I'm really thankful to all, in sab Sufyan bhai also. When I met him, I shared this idea, he was very excited. मैंने देखा कि कितना deeply ये काम करते हैं। I remember last year बहुत जबरदस्त बारिश थी बॉम्बे में, जब एक दिन पूरा बॉम्बे डूब गया था। This gentleman is the one जो भीग के पानी में बच्चों को निकाल रहे थे, not for the media but for himself। वो एक चीज मेरे को टच कर गई, and I said I want you to come, yeah please। इस अवार्ड से किन किन लोगों को आप सम्मानित करेंगे, किस तरह से आप डिसाइड करेंगे इस अवार्ड के लिए कौन है?
हमने डॉक्टर्स की कुछ टीम बनाई है थ्रू महाराष्ट्र मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया. वो लोग जज कर रहे हैं, नॉमिनेट कर रहे हैं डॉक्टर्स को कि कौन डॉक्टर ऐसे हैं हु वर्क फॉर ह्यूमैनिटी. कौन ऐसे डॉक्टर्स हैं जिन्होंने इंडिया में रहकर अदर देन बिजनेस असाइड हमारे हिंदू समाज के लिए क्या करा है. सो वी नॉमिनेट दोज डॉक्टर्स, वी आर कॉलिंग देम टू लंडन. उन लोगों को हम अवार्ड दे रहे हैं. सेम हम अलग अलग फील्ड में इसको परस्यू कर रहे हैं. वी आर ऑल्सो गिविंग अवार्ड्स इन द एजुकेशन सेक्टर, इन द हेल्थ सेक्टर, इन द फिल्म इंडस्ट्री. सो लाइक दिस वी हैव अ वेरिएशन ऑफ सेक्टर्स इवन इन सोशल वर्क. सो सुफियान भाई इज द राइट ऑप्शन एंड चॉइस फॉर इंडिया दिस टाइम टू गेट अवार्ड इन लंडन. थैंक यू. एक और मैं अनाउंसमेंट करना चाहूँगा एंड आई वॉन्ट ऑल द मीडिया शुड कम राइट नाउ हियर. दैट्स वेरी यूनिक एंड शायद ये सबको सुनना चाहिए जो अगले 4 महीने में इंडिया में होने जा रहा है और वो इंडिया का इतिहास बदल देगा. दैट्स द रीजन वी हैव नेम्ड स्वाभिमान इंडिया फाउंडेशन. तो आर नेक्स्ट प्रोजेक्ट इज ऑन एसिड अटैक विक्टिम्स. ये आप सब जरूर छापना स्पेशली बिकॉज ये आज तक वर्ल्ड में किसी ने नहीं करा. इंडिया में टोटल लड़कियां हैं जिनके ऊपर एसिड गिरा है, दे आर 3900 प्लस रिपोर्टेड गर्ल्स, ऑलमोस्ट 4000. उसमें से 92 गर्ल्स ऐसी हैं जो 25 से 30 साल की एज ग्रुप की हैं. सो हमारी टीम ने क्या करा, वी हैव स्पेंड 2 ईयर्स, हमने उन सब से कॉन्ट्रैक्ट साइन करा एंड वी आर लॉन्चिंग स्वाभिमान इंडिया इन द मंथ ऑफ प्रोबेबली मे इन वानखेड़े स्टेडियम. कॉन्सेप्ट इसमें ये है कि वो 92 के 92 गर्ल्स दे आर गोइंग टू वेयर द एक्सपेंसिव डिजाइंस ऑफ खादी एंड डूइंग द रैंप वॉक टू प्रमोट इंडिया एंड भारत की सभ्यता एंड द एक्सपेंसिव डिजाइंस ऑफ ज्वेलरी. सेकेंड राउंड विल बी द ऑल बेस्ट ब्यूटी ऑफ इंडिया एंड वी लॉन्च स्वाभिमान इंडिया. कि स्वाभिमान तो स्वाभिमान है, वेदर वो इनका हो या इनका, देन वाई वी डू डिफरेंस. वी ऑलवेज से बड़ी बड़ी बात, वुमेन एम्पावरमेंट, दिस दैट, बट जो जिंदियाँ बच्चे हैं उनके लिए हम क्या कर रहे हैं. अब इसमें सुनने वाली बात है जो आप, मैं चाहूँगा छापें. मी एंड ऑल द डॉक्टर्स टीम हैव वर्क सो हार्ड ऑन दिस प्रोजेक्ट. वर्ल्ड के 28 डॉक्टर्स को वी आर कॉलिंग टू इंडिया हु आर द बेस्ट कॉस्मेटिक सर्जन फ्रॉम द वर्ल्ड. दे आर कमिंग टू इंडिया एंड डूइंग फ्री कॉस्मेटिक सर्जरी टू ऑल 92 गर्ल्स. 92 के 92 गर्ल्स की फ्री कॉस्मेटिक सर्जरी हम करा रहे हैं. वी आर गिविंग देम अ न्यू फेस. हिंदुस्तान के 100 डॉक्टर्स के साथ क्लब कराया क्योंकि इंडिया में फैसिलिटी हैं बट वो जो जीन्स चाहिए वो नहीं है. तो वॉट वी डिड, वी क्लब 28 डॉक्टर्स फ्रॉम देयर एंड हिंदुस्तान के 100. तो 128 डॉक्टर्स की टीम काम करेगी पूरे इंडिया में और वर्ल्ड में पहली बार होगा कि एक दिन में 92 सर्जरीज परफॉर्म होंगी पूरे वर्ल्ड में. पूरे इंडिया में एक ही दिन में 92 सर्जरीज परफॉर्म करवा रहे हैं विच विल गिव अ ह्यूज बेंचमार्क टू इंडिया, टू द वर्ल्ड. आज तक नहीं होगा. नाउ दिस इज द पॉइंट कि वो जो 92 बच्चियां हैं जिनके चेहरे, जिनकी जो बॉडी खराब हो चुकी है वो जब नहीं बन रही है, क्या दुआ वो देंगी और क्या दुआ हमारा हिंदुस्तान देगा. सेकेंड ड्यूटी क्या है यहाँ पे, मैं कहूँगा कि US इज वाओ. 50 गर्ल्स हैव बीन अडॉप्टेड बाय द सीईओ ऑफ सम कंपनीज इन US. ये 50 लड़कियाँ यहाँ से US शिफ्ट हो जाएंगी एंड दे आर वर्किंग ऑन ऑल द टॉप हायरार्कीज विद देयर कंट्री टू प्रमोट इंडिया. एंड 50 गर्ल्स इन बीन अडॉप्टेड बाय द मोदी जीज ड्रीम प्रोजेक्ट दुलेरा एंड डिफरेंट प्रोजेक्ट्स इन इंडिया. दे हैव बीन अडॉप्टेड टू मोदी जीज ड्रीम प्रोजेक्ट. तो हमने 100 के 100 लड़कियों का जिंदगी को नया बना. इसमें मोदी जी खुद इस प्रोजेक्ट के, मेरी इच्छा है ऐसी कि वो इसके ब्रांड एम्बेसडर बने, जिसके लिए मैं एक्सेस में हूँ अभी उनसे मिलने के लिए. और थर्ड ब्यूटी, इंडिया में एक और नई कंपनी लॉन्च हो रही है विच इज़ अ न्यू कमर लाइक जीवनसाथी.com. ये बच्चियाँ जब भी शादियाँ करेंगी दे आर स्पॉन्सरिंग देयर ऑल मैरिज. तो इसमें ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इट्स अ वेरी बिग प्रोजेक्ट और मैं चाहूँगा ये जरूर आप इसमें छापें क्योंकि ये दिस इज माई ड्रीम प्रोजेक्ट विच वी आर वर्किंग सो हार्ड डीपली फॉर दिस. नाउ कम बैक टू BBMJ.
आई थिंक ये एक ऐतिहासिक मूवमेंट रहेगा कि इंडिया के सारे धुरंधर लोग जो अपने अपने फील्ड में बड़े ऐतिहासिक रूप में जिन्होंने काम करा है वो इसमें आ रहे हैं और आप सबका साथ चाहिए, हिंदुस्तान आगे है और आगे रहेगा। थैंक यू सो मच। आई वुड लाइक टू थैंक्स वंस अगेन डॉक्टर शिव कुमार तारे, प्रेसिडेंट ऑफ महाराष्ट्र मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया, डॉक्टर प्रणव कावरा हु इज वेरी स्ट्रांगली वर्किंग ऑन डायबिटिक विद अस, और ये जो मैंने अभी स्वाभिमान इंडिया बताया आप लोगों को, और BBMJ, इसमें डॉक्टर साहब का भी बहुत बड़ा हाथ है बिकॉज वो जो कम्युनिटी है इंडिया की और जो डॉक्टर्स हैं वो सारा के सारा सपोर्ट हमें डॉक्टर साहब के थ्रू इस पूरे प्रोजेक्ट में मिलने वाला है। सो सर प्लीज एनी। मैं बेसिकली जैसे मैंने पहले ही कहा था कि जब भी इंडियन डॉक्टर्स को इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म मिलता है जहाँ उनको अवार्ड्स मिलता है तो उनको जो बूस्ट मिलती है उसे ज़्यादा काम करने में और अच्छा काम करने में वो लगते हैं। अभी इंडियन डॉक्टर्स आर वन ऑफ द बेस्ट क्लिनिशियंस इन द वर्ल्ड टुडे एंड दैट हैज़ बीन एक्सेप्टेड इवन बाय मेनी ऑफ द यू नो पेपर्स दैट हैव कम आउट ऑन दैट एंड इन दैट दिस गेटिंग द अवार्ड्स इन अ foreign country will have a win-win situation not only for the doctors because they get the recognition but even there will be a boost for what is known as medical tourism क्योंकि उधर के जो आम जनता है और जो डॉक्टर्स है उनको समझ में आएगा कि इंडिया में डॉक्टर्स क्या कर रहे हैं। मेडिकल टूरिज़्म अनदर डेकेड में ये तो बहुत बड़ा होने वाला है इंडिया में क्योंकि जैसे मैंने कहा अफोर्डेबिलिटी अवेलेबिलिटी इज देयर इन इंडिया विच इज़ नॉट देयर एनी इन एनी अदर वेस्टर्न कंट्रीज। जैसे टू जस्ट गिव यू एन एग्जाम्पल, जो सादा सीजरियन सेक्शन या अपेंडिसेक्टॉमी अपेंडिक्स का ऑपरेशन होता है जो हमारे यहाँ 40-50 हज़ार में हो जाता है इंडिया में, वो आप देखोगे तो वेस्टर्न कंट्रीज में $20,000 लगते हैं मिनिमम उसके लिए। सो ओनली इफ यू हैव द इंश्योरेंस यू कैन अफोर्ड टू गेट ऑपरेटेड आउटसाइड, विदाउट इंश्योरेंस तो उनको इम्पॉसिबल है या तो उनको फिर जनरल हॉस्पिटल्स में जाना पड़ता है। इंडिया में आपको बेस्ट ऑफ डॉक्टर्स की ट्रीटमेंट मिलती है एट अ वेरी अफोर्डेबल कॉस्ट। नॉट ओनली अफोर्डेबल, जैसे आप देखते हो इन वेस्टर्न कंट्रीज कि शाम का टाइम हो जावे 8 घंटे का उनकी ड्यूटी ख़त्म हो जावे तो ना फ़ोन लेते हैं ना हॉस्पिटल में जाते हैं डॉक्टर्स नहीं, बट इंडिया में आप 12 बजे या 2 बजे रात को भी फ़ोन करोगे डॉक्टर को तो वो डॉक्टर हाजिर रहता है पेशेंट देखने के लिए। ये जो ट्रेनिंग हमें मिलती है ड्यूरिंग आर फॉर्मेटिव डेज, जैसे हम सीखते हैं तभी, ये ट्रेनिंग डेफिनेटली पेशेंट्स लोग को फ़ायदा फ्यूचर लाइफ में भी हो जाती है। और इसके लिए इंडिया की ये जो मेडिकल ट्रीटमेंट जो फुल मेडिकल सेक्टर आप देखोगे, मेडिकल सेक्टर इन स्पाइट ऑफ द डॉक्टर पेशेंट रिलेशन बीइंग वेरी स्क्यूअर्ड, it is not even half of what WHO has recommended, yet the if you see the health graph of India, the longevity of your life, jo during independence day the longevity was hardly 52-50, that was the average life span, aaj wo almost 70 tak pahunch gayi hai. Wo kyun pahunch gayi hai? It is purely because of the health sector which is working so hard. Not only that, abhi mother and child jo you know infant deaths itne jo hote इवन मदर डेथ्स जो होते हैं प्रेगनेंसी में बोलो या डिलीवरी के टाइम बोलो, उसकी भी रेट तो एकदम कम हो गई है अभी एंड दैट इज़ प्योरली बिकॉज ऑफ द मेडिकल सेक्टर। सो द हेल्थ ऑफ द नेशन कैन बी गेज्ड बाय द हेल्थ ऑफ द मेडिकल प्रोफेशन एंड व्हेन सच अवार्ड्स आर गिवन टू द मेडिकल प्रोफेशनल्स डेफिनेटली दैट इज़ गोइंग टू बी अ बूस्ट फॉर द ईगो एंड इट इज़ गोइंग टू हेल्प देम टू वर्क मोर फॉर द हेल्थ सेक्टर एंड दैट इज़ व्हाई आई कॉन्ग्रेचुलेट द होल टीम फॉर गेटिंग। आई थिंक दिस इज द फर्स्ट कंसेप्ट विच आई एम हियरिंग। आई हैव एज आई सेड आई एम इन्वॉल्व विद अ लॉट ऑफ अवार्ड्स फॉर डॉक्टर्स ऑल ओवर इंडिया बट इंटरनेशनल अवार्ड्स फॉर इंडियन डॉक्टर्स टू गो there and take is something which is for the first time this concept I am seeing. So definitely congratulations for having done that. Not only that, my best wishes for even future because I think you should not stop at this but go beyond also for as far as the medical sector is concerned. Ek aur bahut badi baat Gaurav ji ne kaha ki 90 plus ACG pita jo hain unke chehre ki surgery kare, proud ki baat hogi as a Maharashtra president 90 plus
अभी सर ने वो पूरा कॉन्सेप्ट समझा नहीं है, डॉक्टर साहब जानते हो बेसिकली आई थिंक जो एसिड अच्छा जो फीमेल है तो सर्जरी के लिए सो वी आर इन टू टॉकिंग टर्म्स विद मेनी डॉक्टर्स प्रोजेक्ट हमारा एंड अभी एक मूवी शायद आ रही है छपाक छपाक मूवी आ रही है बट हमारा कॉन्सर्ट पहले का था छपाक बाद में हाँ जी सही सबसे पहली बात है कि थैंक्स टू डॉक्टर गौरव हंस जिन्होंने ये प्लेटफॉर्म पे हमें सबको लाके खड़ा किया है और एक विश्वास जताया हम सबके अंदर कि हम ये सारा काम इनके साथ मिलकर कर सकते हैं। बहुत सारे और भी प्रोटोकॉल्स हैं जो हम धीरे धीरे इस स्वाभिमान इंडिया के माध्यम से लाना चाहेंगे। ये तो एक शुरुआत है और हमें खुशी है कि बहुत बड़े बड़े दिग्गज लोग जो हमारे साथ जुड़े हैं, डॉक्टर शिव कुमार जी प्रेजिडेंट ऑफ मेडिकल मार्शल काउंसिल साथ में है, इनका एक सपोर्ट है, इनका एक हमें एक बूस्टिंग है। तो जो हम काफ़ी सारे जो महाराष्ट्र के डॉक्टर्स हैं उनको इंटीरियर में अप्रोच करके और इस चीज़ को जो आपने जो बोला है कि जो फेशियल सर्जरी करानी है, जो भी कॉस्मेटिक सर्जरी करानी है उसके लिए हम प्रतिबद्ध हैं। जहाँ मेरा खुद का हॉस्पिटल है, सर का हॉस्पिटल है और ये जो हॉस्पिटल है ये प्लेटफॉर्म जो है ये ऑपरेशन थिएटर जो है इनके लिए दिए जाएंगे विदाउट एनी कॉस्ट। वी थिंक इट विल डेफिनेटली बी परफेक्ट। See, cosmetic surgery all over the world is one of the most costliest surgery. Yes. Cosmetic surgery. Yes. But in India, right from ye cleft lip, cleft palate, jo bachche log mein hota hai, to up to this acid burns, which, you know, the for a woman, her exterior is also important as much as her interior. Indeed. What is it? Very, very good. So, you can understand ki kaise burns hone, acidic burns hone ke baad, complete face change ho jata hai. और ड्यूरिंग दिस सिचुएशन इफ यू कैन गिव हर अ नॉर्मल ऑलमोस्ट नियर नॉर्मल फेस विच कैन डेफिनेटली बी डन विद मॉडर्न कॉस्मेटोलॉजी देन डेफिनेटली इट इज गोइंग टू गो यू नो अ बिग वे इन बूस्टिंग हर यू नो कॉन्फिडेंस टू फेस लाइफ फॉर द फ्यूचर और दीज पीपल गो एज वी हैव सीन इन मेडिकल फील्ड दे गो इन टू अ लॉट ऑफ डिप्रेशन एंड देन दे लूज द विल टू लिव विच इज डेफिनेटली गोइंग टू हेल्प देम इफ दिस कॉस्मेटोलॉजी कैन बी taken care of. We are also targeting many doctors from all the faculties, surgeons, psychiatrists, who you know counseling kar is type ke patients ko, theek hai, physicians or definitely many other branches. जी मेरा नाम डॉक्टर राधिका बखारिया है एंड आई एम रिप्रेजेंटिंग एडवोकेट मिसेज रुबीना अख्तर हसन रिजवी हु इज़ द एजुकेशन पार्टनर फॉर द BBMG ग्लोबल अवार्ड्स जो लंदन में हो रहे हैं और रुबीना जी यहाँ पे आज नहीं आ सकी बट शी इज़ द डायरेक्टर ऑफ 29 एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और विमेन एम्पावरमेंट के प्रति बहुत सारा काम रहा है उनका। उनका खुद की एक फाउंडेशन है कॉल्ड एज हेल्प योरसेल्फ फाउंडेशन जहाँ पे विमेन एम्पावरमेंट एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के बहुत सारे इनिशिएटिव्स हम करते हैं। तो जब डॉक्टर गौरव हंस हमसे मिले और मैडम से मिले तो मैडम वॉज वेरी वेरी हैप्पी एंड शी अप्रिशिएटेड द एफर्ट्स दैट हैव बीन टेकन टुवर्ड्स द BBMG अवार्ड एंड शी अग्रीड टू बी अ part of it and in short we both agreed to be a part of the award show. So we are very happy to partner this event and I am very sure Dr. Gaurav also would be privileged to be a part of Rizvi Education Society. She's very absolutely right because as I said education is another sector which has to be seen very very closely and since Rizvi College is doing very extensive work from past several years into this industry. So when I met Rubina ji and I was very excited because she is very clear what she need to do. So probably this is another option and enhancement program we have that we are trying to club some of the colleges from the international market to Rizvi College and to the education sector through this BBMJ award. So I think it's our both of initiative with this new joint venture into the education sector. Something you are starting as an initiative, some initiative in the future from your side. From our side, we would definitely have some initiatives for women development and child development. Like recently, we have come up with a campaign to distribute
sanitary pad vending machines across schools in Mumbai. And we have a lot of initiatives on cancer awareness. Like recently we did a huge camp where around 10,000 cancer patients were screened. So those are the kind of initiatives that we have taken as an NGO. And definitely as an education institution, she's been making global benchmarks and she's bringing international standards to India. Yeah, thank you. I'm coming London to BBMJ to promote Khadi and, you know, to perform there as well. So I'm very happy that I'm coming there, and thanks to Gaurav for this wonderful, wonderful show. And I'm feeling really, really happy for him and for this show that it is happening in London Parliament. So yeah, I'm really privileged to be there. I'm really feeling honored to be there.